नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित तिवारी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज एकेडमी बाय रोहित सर में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लगातार अच्छी चल रही होगी। हो सकता है आज थोड़ी सी आवाज़ में मेरी दिक्कत हो क्योंकि फीवर आ रहा था शाम को, थोड़ा जुकाम सी है, मौसम चेंज हो रहा है। तो हो सकता है आप लोग भी मौसम से बचें क्योंकि दिन में थोड़ी गर्मी पड़ती है, रात में थोड़ी सर्दी होती है, बारिश का भी मौसम हो गया है। आज हम 28 तारीख को फर्स्ट शिफ्ट में टाइपिंग हुई है। हमारे साथ एक छात्र हैं, हमारे साथ एक हमारी छोटी बहन, मतलब हमसे जो जुड़ी हैं वो, और दो भाई हैं हमारे। उनमें से एक लोगों से आपसे आज बात, अभी दोपहर में बात कराएंगे। बाकी जो दो लोग तीन लोग और हैं उनको आपको हम लाइव बात कराएंगे और उनसे जानेंगे कि उन्होंने जब टाइपिंग करी है तो क्या क्या उनके साथ सिचुएशंस आई हैं और उन्होंने कितने वर्ड टाइप किए हैं और उनको अभी भी समस्याएं लग रही हैं कि हमारा होगा कि नहीं होगा। तो आज क्लियर करते हैं कि कितनी लाइन होने पर हमारा टाइपिंग में क्वालिफाई हो सकते हैं कि नहीं हो सकते। आज उनसे बात करेंगे, बहुत परेशान थे और उनकी स्पीड अच्छी खासी थी और उनके ये जो टाइपिंग हुई है आपकी, उनका भी बड़ा योगदान रहा है। चलिए हम लोग स्टार्ट बात करते हैं, आपको डायरेक्ट बात कराते हैं आपकी। आप जिस व्यक्ति हेलो। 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 हाँ सर, नमस्ते। नमस्ते भैया, कैसे हैं? ठीक है सर, आशीर्वाद है सर आपका। भैया आप टाइपिंग हो गई आपकी आज? हाँ सर, आज हो गई। कैसी रही टाइपिंग? सर ठीक थी सर, 4.5 लाइन सर इंग्लिश वाला कर पाए। हम्म। सर हमने गिना तो सर हमारा 145 वर्ड हो रहा था सर। अच्छा अच्छा। जी सर, तो हल्का सर पैनिक हो गई थी थोड़ा। 145 में आपको समस्या क्या है, मतलब कि 145 में आपको क्यों लग रहा है कि मेरा नहीं सिलेक्शन होगा, मतलब मेरा क्वालिफाई नहीं होगा, ऐसा क्यों लग रहा है आपको? नहीं सर, मतलब हम कंफ्यूज थे। हमने सर कहा आपसे एक बार पूछ ले सर। मतलब सर आपको अनुभव सर, हमको तो ना है नहीं सर। 4.5 लाइन मेरा हुआ है ओवरऑल। देखिए, अच्छा जैसे मान लीजिए जी डेढ़ सौ सर। 150 वर्ड होते तो आप क्वालिफाई हो जाते। एक एक मैंने हाँ एक बात बता रहा हूं मैं। हाँ सर, हाँ सर, हाँ ठीक है, सर। आपने 145 वर्ड की टाइप किए। जी सर। ठीक है, तो आपका जी। सिलेक्शन सिंपल सी बात है क्यों नहीं होगा। देखिए हम आपको बता दें, आप जी सर। परेशान थे तो हम आपको जी बता दें, सर। अगर किसी ने 130 वर्ड, लगभग 130 वर्ड टाइप किए हैं, लाइन जी सर। छोड़िए क्योंकि किसी की लाइन में, भाई देखिए हो सकता है किसी की लाइन में 30 वर्ड रहे हो, किसी की लाइन में 35 वर्ड रहे हो। जी सर। इसका रीजन ये है, इसका मतलब क्या है कि किसी के वर्ड ज्यादा बड़े थे, किसी के हाँ में सर। वर्ड थोड़े छोटे थे। सर हमारे उसमें उनका आया था जो उस्ताद अल्लाह रखा है, और जी सर जी। ये जो तबला वादक है इनके बारे में सर आया था हमारे इसमें अच्छा पैसा। अच्छा, तो मतलब जी। अगर आप टोटल वर्ड काउंट करेंगे जी सर। तो अगर जैसे जिनके में वर्ड बड़े हैं, ठीक है, तो हो जी सकता है उन सर। लोगों ने कम लाइन टाइप करी हो। और मेरे हाँ हिसाब सर। से कि अगर वर्ड बड़े भी होंगे तो लगभग लाइन तो बराबर ही होंगी। हाँ सर, लगभग सर लाइन तो सर बराबर ही थी सर, बिल्कुल। लाइन आगे पीछे नहीं थी सर। तो मैं आपको सबको बता दूं, आप जी परेशान सर। मत हो। जी सर। मुझे लगता कल लास्ट की आपकी लास्ट टाइपिंग है ना, और हाँ परसों सर, के कल मैं। दिन जो अपसेंट हुए हैं उनकी टाइपिंग है 30 जी को। सर। तो मैं आपको बता दूं, अगर जी आपने सर। 120 130 वर्ड जी सर। टोटल टाइप किए हैं, मतलब 120 25 के ऊपर अगर टाइप किया है आपने। सर मतलब हम अगर 120 वाला प्लस किए हैं। हाँ हाँ। जी सर, तो हमारा सर 145 बन रहा है। तो निश्चिंत रहिए, आपका क्वालिफाई जरूर हो जाएंगे आप। जी सर। और एक मतलब आपके द्वारा मैं सबको बता दूं जी कि सर। सभी लोगों का हो जाएगा अगर किसी ने 125 प्लस वर्ड टाइप किए हैं टोटल। जी और सर। 120 वाले भी, ऐसा नहीं कि 120 वाले नहीं हो सकते, क्योंकि हो सकता है उनके वर्ड बड़े हों। जी सर। तो ये भी हो सकता है कि 120 वालों का भी हो। और मेरे जी। हिसाब से कि आप लोग जितने भी लोग हैं, जैसे 15,000 लोग टाइपिंग दिए हैं, जी सर। उनमें से आप ये मान के चलिए लगभग लगभग 10,000 लोग टाइपिंग वो डीवी के लिए क्वालिफाई होंगे। अच्छा सर। कम से कम 10,000 लोग।
जी सर। 9 से 10,000 लोग, क्योंकि 2,000 2-3,000 रुपए, 2-3,000 तो मान लीजिए आ ही नहीं रहे हैं, जी 2,000 सर। तो मान लीजिए नहीं आएंगे, जी बचेंगे सर। 13 में से 3 या 4,000 टाइपिंग में बाहर हो जाएंगे। जी और मैं सर। तो चाहता हूँ सभी को डीवी देने को मिले, कम से कम जी उनका सर। टाइपिंग क्वालिफाई होगा तो उनको थोड़ा सा अच्छा लगेगा कि कम से कम जी हम टाइपिंग तो दिए, डीवी तो दिए, वो बात की बात है, सिलेक्शन हो या ना हो, ना हो। जी सर। है ना। तो जी सर। आप भैया कहाँ के रहने वाले? सर हम अयोध्या के हैं सर। अच्छा अच्छा, आपको बोले हमारे वीडियो से लाभ मिला? हाँ सर, बहुत सर, हम आपका डेली वीडियो देखते थे सर, 4:25 वाला और सुबह सर 11:25 वाला सर, डेली देखते थे सर हम। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत जी सर, हम बहुत पूरी जानकारी सर इसी से लेते थे सर हम। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और सर और आराम से हिंदी में निश्चिंत। सर हिंदी में सर 174 हुआ है सर। अच्छा अच्छा सर इंग्लिश में सर 3 गलत हुआ है, और हिंदी में सर शायद 6 हो गया था। अच्छा तो अच्छा, 174 है सर, उसमें तो सर हमको कोई दुविधा नहीं लगी थी सर, यही थोड़ा सा डर लग रहा था। बिल्कुल जब बिल्कुल, आप बताए कि कोई डर है ये नहीं है, 145 है सर, वर्ड भी थोड़ा बड़ा बड़ा था हाँ हाँ हाँ, सर। मतलब हम तो सर श्योर थे एक बार, लेकिन जब निकले बाहर जी तो जी, मैं थोड़ा सा मतलब सर अजीब हुआ, तो हमने कहा एक बार आपसे संपर्क कर ले सर हम। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए ठीक है, मिलते हैं। जी सर, और आइएगा सर कभी अयोध्या। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, समय दिया आपने। जी सर। जी सर। ओके। जी सर, प्रणाम सर। तो आप लोग देख रहे होंगे कि लगभग लगभग सभी लोग एवरेज 130 140 145 वर्ड टाइप कर रहे हैं, और जो 150 प्लस टाइप कर रहे हैं तो वो तो मान लीजिए उनकी टाइपिंग अच्छी है, वो 50 लगभग 45 प्लस टाइपिंग उनकी जाएगी जाएगी, स्पीड जाएगी। और जो भी 120 125 वर्ड टाइप किए हैं उन सब का हो जाएगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बता दूं, वर्ड से नहीं, बार बार कहता हूं मैं कि स्ट्रोक से ही काउंटिंग होगी, जो आपकी स्पीड निकाली जाएगी कि स्ट्रोक से ही निकाली जाएगी। तो आप सभी लोग परेशान ना हो। और हाँ, आज शाम को सभी लोग लाइव जुड़े, और आज कुछ अच्छी चीजें बात की जाएगी आप सभी से, कुछ हम अपना नए नई चीजें शेयर करेंगे, उससे लोगों को फायदा मिलेगा। और एक चीज सब लोग कर लिया करें कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें। चैनल को सब्सक्राइब करने का फायदा ये है कि जो भी नया वीडियो आएगा तो आप सभी को मिलेगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आप, और आपको अभी अगर कुलदीप सर बीमार हो गए तो 2 दिन से वो आ नहीं रहे हैं, हमें भी थोड़ा फीवर सा हो रहा है। नहीं तो आपको अभी हो सकता है कल या परसों से ही आपको जूनियर असिस्टेंट 5512 और वीपीओ, और साथ में आपकी 2702 की वैकेंसी के लिए क्लासेस स्टार्ट हो जाती, लेकिन 2-3 दिन डिले हो रहा है। इसका मेन कारण है कुलदीप सर की वजह से। ठीक है, तो कुलदीप सर जैसे स्वस्थ होते हैं वैसे ही आप सभी लोग जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप सभी के लिए प्रैक्टिस सेट, सप्ताह में 3 प्रैक्टिस सेट, मतलब प्रैक्टिस सेट का मतलब पूरे 100 क्वेश्चन जो आपके सिलेबस में है, वो 100 क्वेश्चनों की प्रैक्टिस आप सभी को मिलेगी सप्ताह में 2 या 3। तो आप सभी लोग जुड़े, प्रैक्टिस सेट जरूर करें, उससे लाभ क्या होगा कि आपको ऑप्शन जो होंगे, ऑप्शन के भी आंसर मिलेंगे। ऑप्शन के आंसर मिलेंगे तो मतलब एक क्वेश्चन हो गया, उसके 3 ऑप्शन और हो गए, तो टोटल 4 क्वेश्चन मिल रहे हैं आपको। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपकी अच्छा खासा आपका पेपर अच्छा खासा हो जाएगा। और साथ साथ में जिनकी टाइपिंग है तो वो तो हमसे जुड़े ही है। सभी लोग ध्यान दें कि टाइपिंग अभी से स्टार्ट कर दें, जो भी 55 से 12 के छात्र हैं, थोड़ी थोड़ी टाइपिंग करते रहें, बाद में हम लोग से हमसे जुड़े रहें, आपका सबका हो जाएगा सिलेक्शन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।